अस्सलाम वालेकुम। ये है जनाब रा का पेयर, ये असली रा का पेयर है। ये पीछे जो नाराज़ सा बैठा है ये तोता है। तोते की पहचान ये है कि इसके गले पर गानी होती है ब्लैक कलर की, ये तोता है। और ये जो सामने हमारे है ये तोती है, ठीक है। रा जो होते हैं उनकी पहचान ये है कि इनका सर बड़ा होता है और इनकी दुम भी काफ़ी लंबी होती है। देखने में बहुत खूबसूरत होता है ये पेयर। ये आपके सामने देखें रा का पेयर है, ये असली रा का पेयर है। इसमें काँटा भी होता है, वो मैं आपको अब सेकंड वीडियो में बताती हूँ कि काँटा कैसा होता है।